दोस्तों, क्या आप सभी को पता है कि एक ऐसा भी जानवर है जिसका हम इंसानों की तरह आधार कार्ड भी बन सकता है। जी हाँ गाइस, आपने सही सुना। एक ऐसा जानवर जिसका हम इंसानों की तरह आधार कार्ड भी बन सकता है। लेकिन उस जानवर का नाम बताने से पहले आप लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिसने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से कर दीजिए मेरी वीडियो को लाइक एंड साथ ही में कर दीजिए मेरी वीडियो को शेयर। और जो लोग भाई मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। दोस्तों, उस जानवर का नाम है कोआला, जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है।